मुरादाबाद में लगातार हो रही बारिश से जहां ठंड बढ़ गई है, तो वहीं बारिश के साथ पड़े ओलों ने खेती को नुकसान पहुंचाया है। तो ठंड के चलते लोग अपने घरों में कैद हो गए हैं। तो वहीं किसान बारिश रुकने के लिए भगवान से प्रार्थना कर रहा है। किसानों का कहना है कि कर्ज लेकर उन्होंने खेती की थी, लेकिन बारिश के कारण खेती बर्बाद हो रही है। अब किसानों के सामने कर्ज और फसल दोनों का सवाल है। हमारे जो कुछ ना कुछ वो मिल जाने चाहिए लाभ। जो आलू खेती जो हमारी जो नष्ट हो गई, यही ओलियन की वजह से ओले पड़े हैं। तो जो गेहूँ में जो है बहुत ज़्यादा काफ़ी नुकसान है। क्या क्या फसल में नुकसान हुआ है? गेहूँ में, गन्ने में और जो आलूओं में बहुत तगड़ा नुकसान है। अच्छा, जैसे आपका एक छोटा सा गांव जमालपुर पड़ता है, इसमें आपके कितने बीघे आलू लगे होंगे? जैसे कम से कम 2000 बीघे जो आलू हैं। ओला पड़ा है, इतनी बारिश पड़ रही है कल से लेकर, इतना बिकट नुकसान है हर आदमी का। अब क्या करेगा? अब सरकार से कोई सुविधा या कोई सब वो देखे, इसको देखभाल को देखा कितना कितना नुकसान है, कितना आदमी का, कैसे कैसे खर्चे पैसा लगाया है लोगों ने। किस किस फसल में नुकसान है? अब फसल तो कोई सी सही, कोई हर फसल में नुकसान है साहब। मुरादाबाद जिले के एक गांव में हम खड़े हैं और यहाँ हमने जो किसानों का जो नुकसान हुआ उस विषय में हमने किसानों से जाना है कि यह किसानों के जो बताया है कि किसानों गैर मौसम जो बरसात है उससे काफ़ी बड़ा नुकसान किसानों को हो रहा है। जैसे कि आलू की फसल है और जिसमें लाइटे की फसल है, गन्ने की फसल है, गेहूँ की फसल है। लगातार गैर मौसम की बरसात से किसानों को काफ़ी बड़ी मात्रा में नुकसान हुआ है। और किसानों को जो कहना है कि हमने कर्ज से जो पैसा लगाया है जो अपनी ज़मीनों में और फसलों में, तो वो अब हम कहाँ से भुगताएंगे? किसानों ने अब मीडिया से बात करते हुए बताया है कि हमें या तो मुआवजा दिया जाए या फिर गांव-गांव जाकर तहसील द्वारा हमारी ज़मीनों की देखभाल करके फसल में कितना नुकसान किसका हुआ है उसी आधार पर कुछ मुआवजे की मांग सरकार से कर रहे हैं। अब देखने वाली बात होगी आखिरकार गैर मौसम की बरसात से जो मामला जो किसानों को नुकसान हुआ है उसमें क्या सरकार कुछ राहत दे पाती है या फिर किसानों को फिर कर्ज से जूझना पड़ेगा। दानवीर सिंह, ENI न्यूज़, मुरादाबाद।